क्या आपको भी नींद में खर्राटे आते हैं? इससे पहले कि देर हो जाए, सावधान हो जाइए, क्योंकि पूरी नींद जहां आपको दिन भर तरोताजा रखती है, वहीं आपकी नींद में खलल डालने वाले खर्राटे कई गंभीर बीमारियों का कारण बन सकते हैं। स्लीप एपेनिया एवं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपेनिया विशेषज्ञ डॉक्टर मधुकर वशिष्ठ कहते हैं, खर्राटे हार्ट अटैक, नींद के दौरान हांफना, अनिद्रा, सुबह अत्यधिक सिरदर्द बना रहना, दिन में बहुत नींद आना, सुबह उठने के साथ अक्सर मुंह का सूखा रहना, चिड़चिड़ापन और याददाश्त में कमी, दवाइयों के बावजूद अनियंत्रित ब्लड प्रेशर, नींद के दौरान श्वास की गति कम होना या रुक जाना, गाड़ी चलाते समय या यात्रा करते समय नींद आना जैसी विभिन्न समस्याओं का कारण बन सकते हैं। डॉक्टर वशिष्ठ छत्रपति शाहूजी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर के हेल्थ साइंस विभाग में नेशनल इंटीग्रेटेड मेडिकल एसोसिएशन नीमा महिला फोरम के बैनर तले आयोजित जागरूकता कार्यक्रम में बोल रहे थे। डॉक्टर वशिष्ठ ने कहा कि योग, चिकित्सा एवं अन्य उपकरणों जैसे PAP, CPAP आदि के माध्यम इस बीमारी को सही किया जा सकता है। जागरूकता कार्यक्रम का उद्घाटन कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक ने किया। प्रोफेसर पाठक ने अभियान के सुलभ एवं सफल क्रियान्वित हेतु कृत्रिम बुद्धिमत्ता के उपयोग को बढ़ावा देने एवं सामान्य जन तक पहुंचाने के लिए विभिन्न संचार माध्यम का सहारा लेने की बात कही। कार्यक्रम में वरिष्ठ आयुर्वेदाचार्य नीमा महिला फोरम की महासचिव डॉक्टर वंदना पाठक ने कहा कि स्लीप एपेनिया के उपचार में आयुर्वेद बहुत कारगर है। योग व आयुर्वेद के माध्यम दैनिक जीवन में रोका जा सकता है। उन्होंने खान पान के नियम, योग और आहार से समुचित प्रबंधन पर विशेष बल दिया और उसके माध्यम से स्वस्थ जीवन शैली के बारे में जागरूक भी किया। डॉक्टर वंदना पाठक ने बताया कि इस समस्या से जो लोग ग्रस्त हैं, उनकी इस बीमारी के लिए निःशुल्क शिविर भी विश्वविद्यालय में आयोजित किया जा रहा है, जिसमें लगभग 90 मरीजों ने पंजीकरण कराया है। कार्यक्रम में नीमा विमेन फोरम कानपुर के अध्यक्ष डॉक्टर नीरजा दुबे, सचिव डॉक्टर वंदना पाठक एवं कोषाध्यक्ष डॉक्टर प्रतिमा गुप्ता, प्रमुख वक्ता एवं चिकित्सक ENT विशेषज्ञ निदेशक सुश्रुत हॉस्पिटल कानपुर डॉक्टर मधुकर वशिष्ठ, वरिष्ठ आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर निरंकार गोयल, संस्थान के निदेशक डॉक्टर मुनीश रस्तोगी एवं SO डीन प्रशासन डॉक्टर दिग्विजय शर्मा उपस्थित रहे। कार्यक्रम का संचालन संस्थान के सहायक निदेशक डॉक्टर हीना वैश्य ने किया। ब्यूरो रिपोर्ट CAGM न्यूज कानपुर।